हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल रवि टेक्निकल सपोर्ट में। और आज हम बात करेंगे दोस्तों नोटिफिकेशन साउंड की। सो गाइस, आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरे नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। सो सिंपली आपको करना क्या है दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग्स में चले जाना है। आप जैसे ही अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग में जाएंगे दोस्तों, आपको ऑप्शन दिखेगा नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार। जैसे ही आपको नोटिफिकेशन स्टेटस बार पे क्लिक करेंगे, आपको ऑप्शन दिखेगा नोटिफिकेशन साउंड। सो आपको दोस्तों नोटिफिकेशन साउंड पे क्लिक कर देना है। सो गाइस, आपको यहाँ ऑप्शन दिखेगा रियल साउंड टेक्नोलॉजी। तो आपको दोस्तों रियल साउंड टेक्नोलॉजी पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आपको जैसे ही आप रियल साउंड टेक्नोलॉजी पे क्लिक करते हैं, आपको यहाँ 4 ऑप्शन दिखेंगे दोस्तों, स्मार्ट मूवी गेम म्यूजिक। सो गाइस, आपको जिस भी डिवाइस में आपको अरे अपनी रियल साउंड टेक्नोलॉजी या रिंगटोन टेक्नोलॉजी या नोटिफिकेशन साउंड टेक्नोलॉजी आपको भी जिस भी इसमें सेट करना है दोस्तों, आप उसे म्यूज़िक में, गेम में, मूवी में, स्मार्ट में जैसे ही आपको सेट करना है दोस्तों, आप कर सकते हैं। सो गाइस, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।